हेलो फार्मर्स, मैं आज आपको डे 24, डे 25 और डे 26 क्या क्या मैनेजमेंट किया है और कौन सा मेडिसिन यूज़ किया गया है, मैं सभी डिटेल्स आपको बताता हूं। आज डे 26 है। ये देखिए, ये डे 26 का चिक्स है। चलो, मैं डिटेल्स आपको बताने से पहले अभी तक हमारी ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और अपने फार्मर्स को शेयर भी कर दीजिए। चलो, मैं आपको मेडिसिन का डिटेल्स बताता हूँ। डे 24 सुबह लीव 52 यूज़ किया गया है। पर 20 ml 100 बढ़ के हिसाब से यूज़ किया गया है। डे 24 आफ्टरनून प्लेन वाटर यानी सैनिटाइज़र के साथ यूज़ किया गया है। डे 24 नाइट भी वाटर यूज़ किया गया है। डे 25 सुबह प्लेन वाटर और आफ्टरनून प्लेन वाटर। डे 25 नाइट लीव 52 यूज़ किया गया है इस चिक्स को। आज डे 26 है। डे 26 में सुबह प्लेन वाटर और आफ्टरनून भी प्लेन वाटर यूज़ किया गया है। अभी डे 26 नाइट, ये देखिए, ये यूज़ करने वाले हैं लियोफ्लैक्सिन। इसको यूज़ करेंगे 1 ml 1 लीटर के हिसाब से यूज़ करेंगे इसको, क्योंकि थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं चिक की आवाज़ आ रही है, क्योंकि क्लाइमेट बहुत कूल है, इसलिए ठंडी हवा लगने से कहीं कहीं चिक की आवाज़ आ रही है। इसलिए हम लियोफ्लैक्सिन इसको यूज़ करेंगे, एरिफ्लॉक्सन BH को यूज़ करेंगे। ये अगर CRD है तो बहुत अच्छा काम करेगा। ये 1 ml पर लीटर के हिसाब से इसको 2 दिन या 3 दिन यूज़ करेंगे। इसको यूज़ करने के बाद इसका रिज़ल्ट कैसा है मैं आपको बताता हूँ। ये आज डे 26 है। हमारी वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और अपने फार्मर्स को शेयर भी कर दीजिए। इस चैनल डॉक्टर जगदीश सर साहब ने चला रहे। आपको जो भी प्रॉब्लम है उनको बता सकते हैं कमेंट रूप में। आप अपना जो भी प्रॉब्लम है हमें कमेंट रूप में बताइए। आपका कमेंट का ज़रूर रिप्लाई देंगे।